नमस्कार दोस्तों। आज हम सर्दी जुकाम नज़ला की दवाई बनाने जा रहे हैं। इसके लिए हमने ये नागफनी ली है। इसको सेड़ भी कहते हैं। नागफनी दो तरह की होती हैं, एक चपटी वाली होती है, एक गोल वाली होती है। हमें गोल वाली चाहिए। ये मैंने गोल वाली ली है। ये सड़क किनारे या गाँव में आसानी से मिल जाती है और आप ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हैं। और इसमें कांटे होते हैं। कांटे अब मैं इसके कांटे हटाऊँगी पहले। अब मैं इसके कांटे हटा रही हूँ ये, और आप डंडी से भी हटा सकते हैं। और ये बच्चों के या बड़ों के छाती पर कफ जम जाता है, ये उसमें भी बहुत काम करती है। छाती पर लगा दो इसको थोड़ा 2-3 बार दिन में, तो ये भाप लेना बच्चों की बंद हो जाता है। जैसे डॉक्टर कहते हैं कि भाप दिलवाओ, तो भाप नहीं दिलवाते हैं इससे, और इससे सारा कफ निकल जाता है। बहुत कामयाब चीज़ है ये। मैंने इसके कांटे निकाल चुकी हूँ। अब इसको मैं एक छीलने वाले चाकू से ऐसे करके छीलूँगी। ये मैंने छील कर रेडी कर लिए हैं। मैंने 2 टुकड़ा लिए हैं, आप और ज़्यादा भी ले सकते हैं। अब इसको मैं मीडियम गैस पर भूनूंगी। गैस इतनी ही रखें जितनी मैंने रखी है। अब इस पर इन दोनों को मैं भूनने के लिए रख दूँगी। घुमा घुमा के ऐसे ही भूनते रहेंगे इनको। थोड़ी देर ऐसे ही रखेंगे, फिर घुमा देंगे, फिर ऐसे ही दोबारा भूनेंगे पलट कर। ऐसे भूने। ये मेरी सारी बन चुकी है, थोड़ी सी और रह गई है। अब इसको और भून रही हूँ मैं। ये मेरी भुनकर तैयार है। अब ये मैं थोड़ी देर के लिए ठंडी होने के लिए रख दूँगी इनको। मेरे ठंडे हो चुके हैं, और ये हम बाहर वाला हिस्सा सारा निकाल देंगे इसका। हमें ये अंदर वाला हिस्सा चाहिए। ये छील कर मैंने छिलके निकाल दिए हैं इसके, और ये मेरे को ऐसे निकालना है, और निकाल के छोटे छोटे पीस में काट लेना है इसको। आप मिक्सी में भी पीस सकते हैं इसको। ये मैंने अदरक कूटने वाली खल्ला ले ली है, और इसमें मैं डाल के इसको कूट लूँगी। ये मैंने कुचल कर रेडी कर लिया है, और एक मैंने ये कॉटन का कपड़ा लिया है, इसमें मैं डाल के इसे छान लूँगी। इसको मैं ऐसे करके निचोड़ूंगी। अब इसको मैं फेंक दूंगी। ये मैंने सारा रस निकाल लिया है इसमें से। सर्दी जुकाम नज़ला साइनस के लिए ले रहे हो आप, तो आपको 5-6 चम्मच लेनी है। ये बच्चे को देनी है तो बच्चों को 2 चम्मच ले देनी है, और बड़े बुजुर्ग ले रहे हैं तो 5 से 6 चम्मच ले सकते हैं। दिन में 3 बार लें, सुबह दोपहर शाम, और 4 बार भी ले सकते हैं। इससे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये बहुत फ़ायदा करता है। अगर किसी की छाती पर कफ जमा हुआ है तो ये छाती पर भी लगा सकते हैं इसको। दिन में 5-6 बार हल्के हल्के हाथ से लगाएं। 3-4 महीने की भी लगा सकते हैं। ये बहुत फ़ायदा करती है। अगर सारा कफ छाती पर जम रहा होगा तो वह आसानी से निकल जाएगा। आपको भाप दिलवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना भाप लेने की ज़रूरत पड़ेगी। अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में पूछें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।